ये है मेरा प्यारा मैक्स। हाँ हाँ हाँ, उछल रहा है, उछल रहा है। मेरा फ़ोन गिर जाएगा, फ़ोन गिर जाएगा। जोमेटो वाला भैया लाया है तेरे लिए चीजी। जोमेटो वाले भैया, मैक्स को चीजी दे दो। ओए होई होई रो मैक्स, इतनी अब पकड़, थप्पड़ मार दूंगी मैं। नो, मैं नहीं बात करती। फिर कांटों वाली चादर, मैं नहीं बात करती हो। बैड मैनर्स है ना, बैड मैनर्स है ना मैक्स, मैं नहीं बात करती। मेरे से बात मत करियो, मेरे को नहीं बात करनी। कुट्टा, मैक्स से कुट्टा कर दो। जितना ज़्यादा प्यार करो ना उतना तुम लोग बिगड़ जाते हो फिर, ठीक है। तो बोलो, पहले पहले सॉरी बोलो। सॉरी कैसे बोलते हैं? आप गुड बॉय हो ना, गुड बॉय हो ना। अब गंदी हरकत नहीं करनी, ठीक है, ठीक है। चलो चलो, शांत। फिर वही, मैं नहीं बात करती। फिर मेरे पीछे मत आओ। मेरे पीछे क्यों आ रहा है, क्यों आ रहा है, क्यों आ रहा है? थप्पड़ मार दूंगी। ओ ओ मैक्स कहाँ चढ़ गया, कहाँ चढ़ गया ये पारा पारा बच्चा? कहाँ आ गया, कहाँ आ गया? बस अब मैं जाऊँ, टाटा। खाना बनाना है घर जाके, ठीक है। खाना बनाएंगे ना, नहीं तो फिर डांट पड़ती है ना मम्मी को। मम्मी को अगर डांट से बचाना है ना तो मम्मी को घर जाने दे, मैं जिससे कि खाना बना लूँ घर जाके, ठीक है। तुम्हारे चक्करों में रहूँगी ना सारा दिन तो डांट ही खाती रहूँगी सारा दिन, ठीक है, ठीक है। मेरा बच्चा, मेरा शेर बेटा मेरी बात मानता है ना। हाँ, मेरा बच्चा मेरी बात मानता है। चलो ठीक है, ठीक है। अब मैं जा रही हूँ। गुड बॉय। मैक्स को तो कपड़े भी मिल गए, अम्मा जान कपड़े ले आई मैक्स के लिए, ठीक है। चलो बाय, गुड नाइट। फिर शरारत, इतना टाइम नहीं है मेरे पास घर के काम छोड़ के तेरे साथ खेलती रहूँ। वो आ गया देख, जोमेटो वाला आ गया। अम्मा जान आ गई। चलो ठीक है, गुड नाइट, गुड नाइट।